हेलो व्यूअर्स, दिस इज डॉक्टर वाहिद बेग फ्रॉम जयपुर, इंडिया। आइए आज बात करते हैं एक और नबात के बारे में, एक और जड़ी बूटी के बारे में, एक और हर्बल ड्रग के बारे में, एक और सिंगल ड्रग के बारे में। प्याज दश्ती, प्याज जंगली, प्याज पहाड़ी, उनसुल, अस्कील, कोलिकांदा, वन प्लांडू, ऐसे कई नाम हैं इसके। उनसुल हैया, उनसुल फार वगैरह वगैरह। ये प्याज जो आम तौर से खाने वाली प्याज है, बिल्कुल उसकी हम शक्ल होती है, उसके जैसी ही दिखती है, लेकिन इसके अफ़ाल व ख़ास अलग होते हैं और ये दवा के तौर पे इस्तेमाल होती है, ग़िज़ा के तौर पे नहीं इस्तेमाल होती। ये दो किस्म की तो नहीं होती, लेकिन दो जगह पैदा होने की वजह से इसके दो तरह से जाना जाता है इसको। एक प्याज जो हिंदुस्तान से बाहर इटली, सिसिली, स्पेन वगैरह में पैदा होती है, जो समुंदर के किनारे रेतीली ज़मीन में पैदा होती है, वो प्याज समुद्री प्याज के नाम से जानी जाती है। हालांकि यही होती है, लेकिन उसका साइज़ बड़ा हो जाता है, लेकिन अफ़ाल ख़ास कम हो जाते हैं। और वही प्याज जब हिंदुस्तान में पैदा होती है तो हिंदुस्तान के पहाड़ी इलाकों में, पथरीली इलाकों में पैदा होती है। नोट किया जाए, बाहर पैदा होने वाली प्याज रेतीली ज़मीन में पैदा होती है, हिंदुस्तान में पैदा होने वाली प्याज अक्सर पथरीली ज़मीन में पैदा होती है। तो देखिए, पहले तो हम देखते हैं ये किस तरह की पथरीली ज़मीन में पैदा होती है। व्यूअर्स, देखिए हम इस वक्त एक पथरीली जगह पर हैं, जहाँ पर कि जंगली प्याज या दश्ती प्याज इंसुल पैदा होती है। इस तरह की पथरीली जगह पे देखिए, ये जंगली प्याज पत्थरों से दबी हुई है इस तरह से। हम इसको अभी एक्सकेवेट करेंगे। पत्थर हटा लो पहले, ये वाली। आप देख सकते हैं ये जंगली प्याज इंसुल। एक बार फिर से हम जंगली प्याज निकालते हैं। देखिए, ये इस तरह से पत्थरों में होती है। तो अभी आपने देखा ये किस तरह के इलाके से ये प्याज हासिल की गई है और कहाँ पे किस तरह से पैदा होती है, किस तरह से इसको निकाला जाता है। और आइए अब इसको अच्छी तरह से देखते हैं। माहियत के लिए, इसको जानने के लिए, इसको पहचानने के लिए एक बार प्याज को बहुत गौर से देखते हैं। ये जंगली प्याज आप धुली हुई देख रहे हैं। इनको साफ़ करने के बाद आप देख सकते हैं वही शेप, वही साइज़, सफ़ेद प्याज बिल्कुल, और इनके पत्ते भी बिल्कुल ऐसे ही लगते हैं प्याज जैसे, इसीलिए इनको प्याज कहा जाता है। और एक ख़ास और बात ये कि अगर आप इनको यूँ देखेंगे तो वही परतें और वही लेयर्स भी होती हैं इस प्याज में। जिस तरह से कि हम जो खाते हैं ऑनियंस, उसकी परतें उतरती हैं, काट कर जब देखते हैं हम तो वही छिलका उतरता है। इसी तरह से सेम वही ये प्याज भी हैं। और ये हम देख सकते हैं
गैर मुसफ़्फ़ा, गिरदालूद, मिट्टी लगी हुई, बिना धुली हुई। जंगली प्याज। कुछ प्याज इस्तेमाल की जाएंगी जो बड़े साइज़ की हैं, छोटियों को। आइए अब करते हैं एक कंपैरिजन, एक मवाजना। खाने वाली प्याज ये देख रहे हैं आप, और जंगली प्याज ये देख रहे हैं आप। इन दोनों के बीच आप देख सकते हैं खाने वाली प्याज की रूट बारीक है, जबकि जंगली प्याज की रूट मोटी होती है कंपैरेटिवली। इसी तरह से इसकी लेयर, इसकी परत भी मोटी होती है खाने वाली प्याज के मुकाबले में। पत्ता भी इसका गोल होता है, इसके अंदर एक होल होता है नल की तरह से, और इसका पत्ता फ्लैट होता है, सिंगल होता है। तो ये थोड़े से फ़र्क है इन दोनों में, खाने वाली प्याज और ये जंगली प्याज। हाँ, ये भी कह सकते हैं हम कि ये घरेलू प्याज और ये जंगली प्याज। तो अभी आपने देखा जंगली प्याज, दश्ती प्याज, बगौर मुआयना किया इसका और इसको जाना पहचाना। आइए बात करते हैं इसके मिजाज के बारे में। इसका मिजाज गर्म व खुश्क होता है। और इसके अफ़ाल ख़ास की बात करें तो वैसे तो इसको बहुत सारे प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है, स्किन के लिए भी बहुत यूज़ किया जाता है। लेकिन मैं जहाँ पर इसको बहुत इस्तेमाल करता हूँ वो क़ाते बलगम के तौर पे, दाफ़े मुनफ़िस बलगम के तौर पे और मुदर बोल के तौर पे। इसीलिए ये जो इंटरनल ऑर्गन्स का, विसेरा का, या कहें कि वर्म आशा जो होता है उसके लिए बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा जो ब्रोंकियल अस्थमा है उसके लिए भी बहुत अच्छी दवा है। तो पुरानी खांसी, खुश्क खांसी के लिए अलग बदरक़े के साथ दी जाती है, गीली खांसी के लिए अलग तरह से इस्तेमाल की जाती है, जो कि हम जब इसका मुरक्कब बनाएंगे तब बात करेंगे। तो ये इसको अलग अलग तरह से अलग अलग हुक्मा इस्तेमाल करते हैं, सबके अपने अपने मुजर्रबात हो जाते हैं। तो प्याज दश्ती का मकदार ख़ुराक की बात करें तो ये 200-250 मिलीग्राम या ज़्यादा से ज़्यादा 1 ग्राम तक ली जाती है सूखी प्याज। ये बाज़ार में सूखी भी दस्तयाब होती है, लेकिन मैं हमेशा ताज़ा ही इस्तेमाल करता हूँ, ख़ुद हासिल करता प्याज। हिंदुस्तान में पैदा होने वाली प्याज को जंगली प्याज के नाम से ज़्यादा जाना जाता है, हालांकि इसके और भी बहुत सारे नाम होते हैं जैसा कि मैंने बताया। और बाहर पैदा होने वाली प्याज को समुद्री प्याज के नाम से ज़्यादा जानते हैं। हिंदुस्तानी प्याज को अर्जीनिया इंडिका कहते हैं, स्क्विल भी कहते हैं इसको।